पूरी जानकारी के लिए स्क्रीन पर 2 बार क्लिक कीजिए। अगर सर्दी या जुकाम ज़्यादा है तो बच्चों को डॉक्टर के पास लेकर जाना भी बेहद ज़रूरी हो जाता है। इसलिए टाइम रहते बच्चों में खांसी और जुकाम का इलाज आप घर पर इन आसान तरीकों से भी कर सकते हैं। आयुर्वेदिक पौधा जिसे मुलेडी या मीठी लकड़ी कहते हैं, ये खांसी से बचाव के लिए बेहद उपयोगी होती है। इसमें कफ हटाने वाला गुण पाया जाता है। ये श्वास मार्ग के बलगम या कफ को पतला या ढीला बनाती है, जिससे उसका जमाव कम हो जाता है। आप बच्चों को इसे पानी के साथ दे सकते हैं। पानी नॉर्मल सा गर्म होना चाहिए। तुलसी को आयुर्वेद में जड़ी बूटी की रानी कहते हैं। तुलसी बच्चों में एंटीबॉडी संश्लेषण को बढ़ाकर रोग संक्रमण को कम करा देती है। तुलसी में भी कफ निवारक प्रभाव पाया जाता है, जो कि श्वास मार्ग में उपस्थित कफ और बलगम को हटाकर उसे साफ करने का कार्य करती हैं। आप इसे बच्चों को सुबह के टाइम 3-4 पत्तों को चबाने के लिए दे सकते हैं। आज बलगम को हटाकर उसे साफ करने का कार्य करती हैं।